भैया ये हेलो। तेरा छोटा भाई गाड़ी ठोक गया है। भाई मेरे छोटे भाई थे ना, गलती होगी, मैं मानता हूँ। मैं 15 दिन के लिए बाहर गया था, सारा कांड हो गया। कहाँ 15 दिन क्या लगा रखा, कहाँ चला गया था तो? अमेरिका चला भाई गया था 15 दिन के लिए? जेल में था मैं। मेरे पे चल रहे हैं 4 मर्डर केस चल रहे हैं भाई, पर झूठे हैं। 4 मर्डर केस झूठे लगा रखे हैं मेरे पे भाई। मैंने किए ही 3 है, चौथा ऐसे लगा दिया खाम खा का। तो उस केस के सिलसिले में मैंने जाना पड़ा बार बार, तो वह प्रॉब्लम होगी। इसके पीछे इसने पता नहीं क्या कांड कर दिया। तो वही मैं बुझूं भाई, आप तय क्या हो गया?